पर बैठे पक्षियों को करंट क्यों नहीं लगता है, चलिए जानते हैं। इलेक्ट्रॉन तार के सहारे आगे बढ़ते हैं और उनकी गति काफी अधिक होती है। उसके बाद हमारे घरों में पहुंचते हैं। कुछ लोग अपने घरों में एक अर्थिंग वायर लगाकर रखते हैं। इस प्रकार से एक पूरा सर्किट कंप्लीट होने पर लाइट जलता है। अगर हम केवल एक तार से बिजली के उपकरण को चलाने की कोशिश करें तो नहीं चल पाएगा, क्योंकि सर्किट पूरा नहीं होता है। इसी प्रकार से पक्षी भी केवल एक तार के ऊपर बैठते हैं, जिस वजह से सर्किट पूरा नहीं होता है। इस कारण से पक्षियों को करंट नहीं लगता है। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। जय हिंद।